लास्ट वीडियो में हम एक फिर से न्यू पजल लेके आ चुके हैं जिसका नाम है सर्कल रूबिक्स क्यूब। तो और ये है वो पजल जिसका नाम है सर्कल रूबिक्स क्यूब। तो लास्ट वीडियो में ना हम इस क्यूब को सॉल्व करने वाले हैं, वो भी टाइमर लगा थे। तो चलो जल्दी जल्दी जब हम इस क्यूब को स्क्रैम्बल करते हैं एंड फटाफट से हमारा सॉल्व स्टार्ट करते। तो यार लगभग ना हमारी पूरी रूबिक्स क्यूब ना अच्छे से स्क्रैम्बल हो चुकी है, अब देख सकते होंगे। तो चलो यार अभी फटाफट से हम टाइमर लाते हैं एंड अभी इस क्यूब को सॉल्व करना स्टार्ट करते। तो 3 2 1 स्टार्ट। Trying not to let go of my pride, but every time you come back it's like falling down these lies again. This feeling that तो आप देख सकते होंगे मुझे इस ट्यूब को सॉल्व करने में इतना ज़्यादा टाइम लग चुका है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही यार। वीडियो अच्छी लगी तो फटाफट जाके वीडियो तो लाइक करना, चैनल पे नहीं नया चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। एंड अपने इस ट्यूब का यानी कि पिरामिड रूबिक्स क्यूब का वीडियो नहीं देते लोग तो डिस्क्रिप्शन में लिंक यार वहाँ पे जाके आप देख सकते होंगे इस ट्यूब की वीडियो। मिलता है वीडियो में, बाय।